तीन पावर का प्रेशर है ये। कौन सा है ये 3 पावर का 120 वाट प्रेशर मार रहा है ये। और ये इस टाइम में एम्पेयर जो ले रहा है ये 10 एम्पेयर ले रहा है इसके मुताबिक। कितने का पड़ेगा ये अगर नया ले ले? नहीं प्राइस वीडियो में नहीं पता वैसे वीडियो में नहीं होता। ये मुख्तलिफ किस्म आते हैं क्योंकि और मिल जाते हैं, रिपेयरिंग से देते जाते हैं, हर चीज़ होते हैं तो उसमें मुख्तलिफ इसकी कैटेगरी होती है, उस वजह से नहीं जा सकता। अच्छा ये वाले 150 पावर का जो 105 बार प्रेशर होता है घर वगैरह के लिए, छोटा सिस्टम के लिए 105 बार प्रेशर होता है इसकी। और ये जो है 120 बार प्रेशर है। सही है।